Sir, I would like to welcome our director, Professor Balram Pani, who is the Dean of Colleges, University of Delhi, on the occasion that we are starting a series of lecture in the Department of Education, School of Open Learning, sir. So it gives me an immense pleasure that we are doing such a vibrant topic and starting with our main speaker, Professor Pankaj Arora ji, who is a professor in Department of Education and Director, Institute of Lifelong Learning. So we welcome both of you, sir, in School of Open Learning at this occasion. So thank you very much for having your important time at this moment. And now I'd like to request Dr. Ranjan to proceed further. Thank you. Thank you very much, sir. Now I would, before moving on to the inaugural address, I just wanted to provide a brief bio sketch about Professor Balram Pani, sir. Professor Balram Pani sir presently principal at Bhaskaracharya College of Applied Science and also director of campus of Open Learning University of Delhi. He is also presently the Dean of Colleges University of Delhi. He has more than a year of teaching and research experience. For the outstanding research, sir has been awarded with certificate of most promising innovation for the one of his new innovation project. He has authored number of numerous books, chapters, and has delivered various invited lectures and chaired various sessions in national and international conference and seminars. Sir is also the member of various committees by DHT, NAC, NGT, University of Delhi, and various central and state universities. It's a great pleasure for us that in spite of his busy schedule, he able to join us for a short moment of time. Now I would like to invite sir for the inaugural of the dialogue series. Okay, thank you, Dr. Rajin. Very good morning to you all, Dr. U.S. Pandey, Professor Pankaj Raj, and my dear other colleagues and the student friends. Today, it is the dialogue series on education, and it is the education and socialization. So, whenever it is that education and socialization, they are complementary to each other, because education without socialization, it is valueless. And in the socialization, so those who are socialized, they are bound to be educated. Means, what do you mean by the education? Education means it is not only to get the certificates. Education teaches us about the nature, behavior, and the character of a person. Means, here a person who is saying that, okay, I am educated, means definitely he is good in behavior, good in nature, and he is having a good character. So therefore, if such things are with a particular person, definitely he is associated. And education cannot be taken away from the education. And always you will say that education, saying that it's well moving here and there, when you are saying that this is the uncivilized or uncivilized people. Uncivilized or unsocialized people, they can be socialized through the education. To me, education and socialization, they are the complementary to each other. And they mean, so you can say education in socialization and socialization in education, vice versa. It's everything, it is there. So therefore, it is a good topic. And so that the people can know that what is the socialization and how the society, what is the value of the education in the socialization. So you will have to do that. And whatever the dialogue series, I don't know means whether this today it is the, means I think it is the first one, and if it will be carried forward further, means if the such type of seminars will be taking place more frequently, then it will be better, because we are in the open learning, and open learning we always can go through this webinar or seminar so that more and more participants will be benefited. And I wish you all the best for this program, and thank you all. You have invited me for that one. Thanks. Thank you very much, sir. Sir, even I wish to inform you that this is just the beginning of this event. Actually, how we conceptualize this event, actually, first of all, we decided to
conduct a webinar kind of things. Then we realized there are so many topics which there is a need of deliberation. So we thought of to, instead of making a webinar, we will let's start a webinar dialogue series, as a result of which we can able to cover so many topics and we are able to deliberation on that. So conceptualizing this thing, we started this series, and today is the first event, inaugural event of this series, and we will definitely carry forward this event 15 days once or monthly once, and this way we will proceed. Now this is the time to invite our speaker of the event. So the speaker of the today's event is Professor Pankaj Arora. Let me just give a brief sketch about, there are so many things to speak about him, but I will take only 2 to 3 minutes to try to submit within 2-3 minutes. Professor Pankaj Arora, presently the director of Lifelong Learning, has been serving the Department of Education, which is also known as Central Institute of Education, University of Delhi, for around 23 years. His area of specialization include pedagogy of political science, adolescent education, social science education, and democratic education. He has also authored numerous articles and presented research papers in various national and international conferences. Also in advisory and editorial board of many national and international journal of report. He has 5 books to his credit, among which Sex Education in School, published in 3 languages, English, Hindi, and Gujarati language. Another edited book, Synergizing Educational Concern and Social Need, has also been accepted for publication by ICSSR Delhi. Professor Arora has led various major and minor projects funded by UGC, ICSSR, and University of Delhi. Along with academic responsibilities, are also associated with so many administrative responsibilities. He is serving various committees at NCT, NCRT, ICSSR, SCRT, and different central and state universities. He is the member of National Education Implementation Committee, University of Delhi. He was appointed as admission for the session 2019-20 in University of Delhi. He was convener for the Undergraduate Curriculum Revision Committee 2019, and many more. Recently, he has been chosen for National Education Day Award for showing excellence in the field of education. Sir's work with the academic vision of innovation and good practices in teaching, and is highly dedicated for the quality enhancement and assurance in the field of teacher education. We all are really grateful, sir, to have you as a for our inaugural of this dialogue series. Over to you, sir. Professor Pani, Dr. Pandey, Mr. Ranjan Sahu, and all dear colleagues, students of School of Open Learning, University of Delhi. This is really a great opportunity when we are starting a series of dialogues. So when we say dialogues, it itself is explaining the mindset of the organizers. Because dialogue means we want people to have two-way process of discussions. It's not monologue, it's dialogue, so two-way. We want to listen to and we want to speak to. With this opening session of dialogue series at School of Open Learning, Department of Education, I'm sure we'll have a better understanding of different concepts as prescribed in the curriculum for BA education. And the theme which I have been assigned for the day is socialization, the process of socialization. It is a process, it has multiple factors which are contributing to this process. We can start with the understanding of home and neighborhood as first agency, which help us developing certain characteristics in our personality, which will shape up our socialization, which will give us an understanding about the society around. So when I say socialization, Mr. Ranjan, would you like me to be bilingual or would you like me to communicate in Hindi or English? Whatever is your preference, sir, I can go with that. Sir, I would suggest you to, it would be great if you will be bilingual, because most of the target group is in Hindi medium. So it would be great if you will be bilingual. I will be presenting my ideas in both languages, Hindi and English mixture. Wherever technical things are there, I'll try to repeat those technical ideas in both the languages. So friends, this concept of socialization, samajikaran ek prakriya hai, ek process hai. Aur is process, ye end nahi hai.
सबसे इंपॉर्टेंट है ये समझना कि सोशलाइजेशन इज नॉट एन एंड, दो इट इज एन इंटीग्रल पार्ट ऑफ माई पर्सनैलिटी, इट इज गिविंग शेप टू माई आइडियाज, माई वैल्यूज, माई इथॉस, माई लैंग्वेज, माई कल्चर. ये इन सबको एक परिभाषा देता है समाजीकरण की प्रोसेस, समाजीकरण की प्रक्रिया. लेकिन फिर भी हम इसको कहना चाहते हैं कि ये एंड नहीं है, ये एक माध्यम है जिसके माध्यम से मेरा व्यक्तित्व हर दिन कुछ नए आयाम जोड़ता चला जाता है. तो जब मैं कहता हूं कि सोशलाइजेशन एक प्रोसेस है, तो इस प्रोसेस में कौन कौन सी एजेंसीज फॉर्मली और इनफॉर्मली कॉन्ट्रीब्यूट करती हैं, सोशलाइजेशन से मेरा मीनिंग क्या है, सोशलाइजेशन क्यों महत्वपूर्ण है. अगर किसी व्यक्ति की पहचान हमें बनाना है तो उसके दो डायमेंशन है, एक उसका पर्सनल सेल्फ और एक उसका पब्लिक सेल्फ. मेरी पर्सनैलिटी के दो मुख्य आयाम हैं, एक एक व्यक्ति के तौर पे मैं कैसा हूं और दो एक सामाजिक प्राणी के रूप में मैं कैसा हूं. तो मैं एक व्यक्ति के तौर पे कैसा हूं ये शायद बहुत कम लोग जानते हैं, बहुत कम लोग समझते हैं, क्योंकि वो मेरा व्यक्तित्व मेरा निजी सेल्फ का हिस्सा है. हो सकता है मैं जो पर्सनली अपने लिए अपने आप को डिफाइन करता हूं वो मैं पब्लिकली एग्जिबिट नहीं करता या नहीं करना चाहता. तो जब आप कहेंगे कि और जो दूसरा सेल्फ है विच इज पब्लिक, हाउ आई प्रेजेंट माई सेल्फ इन सोसाइटी, अब आप कैसे पहचानेंगे कि मैं कैसा हूं, तो मैं इसके दो डायमेंशन फिर से बताना चाहूंगा. वन इज साइकोलॉजिकल, अदर इज सोशियोलॉजिकल. साइकोलॉजिकल डायमेंशन में जो मेरे विचार हैं, मेरे विचारों को आप समझना चाहते हैं, तो उसका एक मनोवैज्ञानिक पक्ष है, मेरी सोच की प्रक्रिया, मेरी समझ, मेरा अधिगम, मेरा साइकोलॉजिकल डेवलपमेंट, ये सब मेरी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट का हिस्सा है. लेकिन इसी को कॉम्प्लीमेंट करता है, इसी को पूरक करता है जब मैं कहता हूं कि मेरी पर्सनैलिटी का सामाजिक पक्ष क्या है, सोशियोलॉजिकल एस्पेक्ट क्या है. इस सोशियोलॉजिकल एस्पेक्ट में मेरा परिवार, मेरे परिवार के मूल्य, मेरी भाषा, मेरी स्कूलिंग, मैंने किस तरह के वातावरण में की और उस वातावरण का क्या इम्पैक्ट मेरी पर्सनैलिटी पे आया. तो ये जो एजेंसीज हैं, इंक्लूडिंग फर्दर फॉर्मल एजेंसीज, कम्युनिटी इन जनरल, जिस समाज में मैं रहता हूँ, जिन लोगों से मैं इंटरेक्ट करता हूँ, जिस तरह के समाचार पत्र में पढ़ता हूँ, जिस तरह का टेलीविजन मैं देखता हूँ, जिस तरह की मीडिया मुझे इन्फ्लुएंस करती है, तो ये तीन चार एजेंसीज को लेके आज मैं आपके साथ अपनी बात साझा करूंगा कि ये जो होम, नेबरहुड, स्कूल, फैमिली, कम्युनिटी एंड मीडिया, दीज आर फॉर्मल एजेंसीज विच डायरेक्टली कॉन्ट्रीब्यूट टू द प्रोसेस ऑफ सोशलाइजेशन. सोशलाइजेशन के प्रोसेस में हम किन किन महत्वपूर्ण स्टेजेस को या किन किन महत्वपूर्ण डायमेंशंस को अपनी पर्सनैलिटी में जोड़ते चले जाते हैं, नोइंगली और अनोइंगली, विलिंगली और अनविलिंगली, कॉन्शियसली और सबकॉन्शियसली, कहीं ना कहीं ये कुछ ऐसे डायमेंशंस हैं जो मेरी पर्सनैलिटी के साथ जुड़ते चले जाते हैं. जैसे मूल्य, मेरे जो व्यक्तिगत मूल्य हैं, जो मेरी लाइफ के कुछ वैल्यूज हैं, जिन मूल्यों को मैंने आत्मसात किया या समय के साथ वो आत्मसात होते चले गए, तो वो जो मूल्य हैं, जो वैल्यूज हैं, वो कैसे मैंने इम्बाइब किए, हाउ वैल्यूज हैव बीन इम्बाइब इन मी एज अ पर्सन, तो उसकी पहली एजेंसी है होम एंड नेबरहुड, मेरा परिवार और मेरा पास पड़ोस. मेरा परिवार किस रिलीजन से बिलोंग करता है, किस सामाजिक स्तर से बिलोंग करता है, वहां का रहन सहन कैसा है, मेरे परिवार में किस तरह की बिहेवियर्स को एक्सेप्टेंस दिया जाता है या एक्सेप्टेंस नहीं दिया जाता है, ये सब बातें मिलकर एक पारिवारिक मूल्यों का दर्जा लेते हैं. जैसे पारिवारिक मूल्य हैं, हम इस देवी देवता को मानते हैं, हम इस देवी देवता में विश्वास करते हैं. अब उस देवी देवता या उस रिलीजन से जुड़ते ही मेरा खान पान, मेरा रहन सहन, मैं कितना ईमानदार हूं या मेरी ईमानदारी से जुड़े कितने मूल्य हैं, मेरी भाषा, ये सब बातें उसमें, जैसे ही मैं अपने आप को डिफाइन करता हूं एक रिलीजन के साथ, अपने फैमिली वैल्यूज के साथ, जिसमें रिलीजन पहले नंबर पे आ जाता है और उसको फॉलो करती है फैमिली वैल्यूज, मेरे दादाजी, मेरे फादर, मेरी मदर, व्हाट टाइप ऑफ वैल्यूज दे वांट टू डेवलप इन मी एज अ चाइल्ड. तो ये जो पारिवारिक मूल्य हैं,
ये शुरुआत है। और जो किशोरावस्था में मैंने स्कूल, फैमिली, कम्युनिटी और मीडिया के माध्यम से जिन मूल्यों को स्वीकार किया, एक्सेप्ट किया या अपने लिए डिफाइन किया, वो मेरी कलेक्टिव वैल्यूज हो गए। और उन कलेक्टिव वैल्यूज के साथ मैं अपनी पर्सनैलिटी को डेवलप करना चाहता हूँ। जब मैं वैल्यूज की बात करता हूँ तो वैल्यूज सिर्फ परिवार से नहीं आते बल्कि समाज से भी आते हैं। बल्कि जो हमारे समाज के या हमारे राष्ट्र के जो आदर्श संस्थाएं हैं, जैसे फिर उदाहरण देता हूं मैं, वी लिव इन अ लार्जेस्ट डेमोक्रेटिक सोसाइटी ऑफ द वर्ल्ड। अब ये जो लार्जेस्ट डेमोक्रेटिक सोसाइटी ऑफ द वर्ल्ड है, इसमें लोकतांत्रिक मूल्य कौन कौन से हैं? तो हमारा संविधान उसमें एक प्रमुख भूमिका निभाता है ये समझने में कि हमारे जो लोकतांत्रिक मूल्य हैं वो समानता है, स्वतंत्रता है, बंधुत्व है, न्याय है, लिव एंड लेट लिव का सिद्धांत है, पीसफुल को एग्जिस्टेंस का सिद्धांत है। तो ये जो वैल्यू मैंने अपने राष्ट्र में, अपने समाज में देखे, समझे, जिनके ऊपर बातचीत की जाती है, जिनको संविधान न सिर्फ मान्यता देता है बल्कि प्रोत्साहित करने का काम शैक्षिक संस्थाओं के माध्यम से और पॉलिटिकल बॉडीज, एजेंसीज के माध्यम से करता है, स्कूल इसको प्रमोट करते हैं, तो ये जो वैल्यूज हैं ये पर्सनैलिटी का हिस्सा बनना शुरू हो जाते हैं। क्योंकि मैं एक ऐसे समाज से बिलोंग करता हूँ जो डेमोक्रेटिक है, तो वो डेमोक्रेटिक समाज में मैं जब देखता हूँ कि जो पीसफुल कोएग्जिस्टेंस है उसको सबसे ज्यादा महत्व दिया जाता है, लिव एंड लेट लिव का जो सिद्धांत है उसको सबसे ज्यादा महत्व दिया जाता है, तो मैं इस बात को समझने लगता हूँ कि मैं एक ऐसे समाज में हूँ जो हिंसक नहीं है, जिसमें हिंसा का कोई स्थान नहीं है। पीसफुल कोएग्जिस्टेंस की बात यहाँ की जाती है। बौद्ध धर्म, हिंदू धर्म, सिख धर्म, इस्लाम, इनकी टीचिंग्स जब मेरे परिवारों में डिस्कस होती हैं, अलग अलग संदर्भों में मेरे कॉग्निजेंस में लाई जाती हैं, तो मैं जानता हूं कि हमारे समाज में इन सभी धर्मों को शांति और प्रेम का पर्याय माना गया है। दीज आर साइनोनियम्स ऑफ लव, डिग्निटी, रिस्पेक्ट एंड पीस। तो ये जो वैल्यूज हैं ये डेमोक्रेटिक वैल्यूज के साथ जुड़ते हुए मैं डेवलप करता हूँ। तो ये मूल्य जो मैंने ग्रहण किए ये परिवार से और समाज से साझा रूप में मेरे पास आए, और ये वैल्यू जब मेरी समाज, मेरी पर्सनैलिटी का हिस्सा बनते हैं, क्योंकि मैं जब पॉलिटिकल चेंजेस देखता हूँ तो वो पीसफुली हैं, इलेक्शन के प्रोसेस के साथ हैं। जब मैं समझना चाहता हूँ समाज को तो मुझे बताया जाता है कि हम एक सेकुलर सोसाइटी हैं, हमारे यहाँ धर्मनिरपेक्षता है। धर्मनिरपेक्षता धर्म को ना मानना नहीं है बल्कि सभी धर्मों को समान मानना है। सो इक्वल रिस्पेक्ट एंड ग्रेस, इक्वल रिस्पेक्ट एंड इक्वल पोजीशन टू ऑल द रिलीजन्स। तो जब मैं ऐसा देखता हूं कि हम एक ऐसे समाज का हिस्सा हैं जिसमें सभी धर्मों को समान रूप से मानने माना जाता है, स्टेट गवर्नमेंट किसी धर्म के आधार पर भेदभाव की मनाही करती है, संविधान इसकी मनाही करता है, और न्यायपालिका इस मनाही की सुरक्षा की जिम्मेवारी लेती है, तो ये वैल्यूज मेरे डेवलप होने स्टार्ट होते हैं। मेरे परिवार से वैल्यू बने कि पेरेंट्स का दर्जा, मदर एंड फादर, ग्रैंड पेरेंट, ये हमारे समाज में रिस्पेक्ट के साथ जोड़े जाते हैं ये रिश्ते। आई शुड बी रिस्पेक्टफुल टू माई पेरेंट्स, टू द एल्डरली अराउंड। तो मेरा समाज, भारतीय समाज, हिंदू समाज, भारतीय मूल्य मुझे इस बात के लिए प्रोत्साहित करते हैं कि मैं उन मूल्यों के साथ जीऊं जिसमें बड़ों का सम्मान किया जाता है, जिसमें छोटों को समान माना जाता है, हम उम्र को समान माना जाता है, और छोटों के साथ स्नेह करने की परंपरा है। तो जो भारतीय मूल्य हैं, भारतीय ज्ञान परंपरा है, उसमें मैं समझता हूं कि ये वैल्यूज हमें जुड़ते हैं, ये कलेक्टिवली आ रहे हैं, इनका कोई सोर्स एक नहीं है। दीज आर कमिंग फ्रॉम डिफरेंट सोर्सेस। As I suggested, these are coming from your home, neighborhood, the institutions, religious, social institutions we are believing in. भारतीय मूल्य परिवार को लेकर, परिवार को वो एक शादी के बंधन के साथ जोड़ते हैं। परिवार की जो संस्था है उसकी शुरुआत शादी से मानी जाती है, फिर वहां से परिवार का एक्सपेंशन माना जाता है। तो भारतीय समाज में शादी के इतर, outside the institution of marriage,
जो फैमिलीज बनती हैं उनको भारतीय समाज में कानूनी तौर पर तो दर्जा दिया जाता है, लेकिन सामाजिक तौर पर भारतीय मूल्यों के संदर्भ में उसको दर्जा नहीं दिया जाता है। तो ये जो वैल्यूज हैं सोसाइटी से, ये जो आ रहे हैं, फिर जब बच्चा थोड़ा बड़ा होता है, वो परिवार से और नेबरहुड से बाहर आता है, तो जो अगली संस्था उसका स्वागत करती है, या मैं कहूं उसके सोशलाइजेशन के प्रोसेस में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, वो है स्कूल। स्कूल जैसे अभी डॉक्टर पाणी हमें इनॉग्रल एड्रेस में बता रहे थे कि एजुकेशन एंड सोशलाइजेशन आर कॉम्प्लीमेंटिंग टू ईच अदर। शिक्षा से समाजीकरण होता है या समाजीकरण से शिक्षा परिभाषित होती है। समाजीकरण जो मेरा समाज है उसके अनुरूप शिक्षा का ढांचा होगा या शिक्षा के अनुरूप समाज का विकास होगा। दिस टू आर कॉम्प्लीमेंटिंग, वेरी क्लोजली एसोसिएटेड, वन कैन नॉट बी सेपरेटेड फ्रॉम अदर। वी कैन नॉट से सोशलाइजेशन इज प्राइम एंड एजुकेशन इज सेकेंडरी। एट द सेम टाइम वी कैन नॉट से एजुकेशन इज प्राइम एंड सोशलाइजेशन इज फॉलोइंग। नो, दीज गो हैंड इन हैंड। बड़ा मुश्किल है ये पता लगाना कि पहले शिक्षा हमारी सामाजिक विकास की प्रक्रिया को प्रभावित करती है या सामाजिक विकास हमारी शिक्षा का उद्देश्य और शिक्षा का दायरा और शिक्षा की परिभाषा देता है। बोथ आर कॉम्प्लीमेंटिंग, एक दूसरे के पूरक हैं, एक दूसरे का, मैं बल्कि यहां भी कहना चाहूंगा, दीज आर मिरर टू ईच अदर, एक दर्पण है एक दूसरे का। जैसा समाज है वैसी शिक्षा होगी, जैसी शिक्षा है वैसा समाज होगा। तो स्कूल जो दूसरी महत्वपूर्ण एजेंसी है जो सोशलाइजेशन के प्रोसेस को बढ़ावा देती है, सोशलाइजेशन के प्रोसेस को आगे लेकर चलती है, क्योंकि जब बच्चा परिवार से निकलकर अपने पारिवारिक मूल्यों के साथ स्कूल की तरफ निकलता है इन अ टेंडर एज ऑफ 5-6 ईयर्स, और अब तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 3 साल से फॉर्मल स्कूल एजुकेशन की बात करती है, और राष्ट्रीय शिक्षा नीति पहले 5 साल जो फाउंडेशन एजुकेशन के हैं वो 5 साल की स्टेज को राष्ट्रीय शिक्षा नीति में फाउंडेशनल स्टेज का दर्जा दिया गया है, क्योंकि वो बुनियादी एक स्तर कायम करने वाली है। तो स्कूल में जब बच्चा आता है तो वो औपचारिक भाषाओं के संदर्भ में आता है। मेरे परिवार की भाषा अलग है, जो हो सकता है पंजाबी है, हो सकता है गुजराती है, हो सकता है तमिल है, हो सकता है बंगाली है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति भाषाओं के संदर्भ में भी हमें समझाती है कि फॉर्मल एजुकेशन स्पेशली एट फाउंडेशनल स्टेज, प्राइमरी स्टेज, शुड बी इन मदर टंग। जो बच्चा भाषा परिवार में बोल रहा है, जो बच्चा भाषा परिवार में समझ रहा है, उसी भाषा में उसके कॉग्निटिव डेवलपमेंट का बिगनिंग, कॉग्निटिव डेवलपमेंट का इनिशिएशन होना चाहिए, और वहीं से उसके ज्ञान का, जो फॉर्मल नॉलेज, फॉर्मल करिकुलम, फॉर्मल टेक्स्ट बुक्स हैं, वो उसी भाषा में होनी चाहिए। ऐसा क्यों कहती है राष्ट्रीय शिक्षा नीति? क्योंकि एजुकेशनल लर्निंग थ्योरीज, साइकोलॉजिकल लर्निंग थ्योरीज हमें सजेस्ट करती हैं कि जो भाषा में बच्चा परिवार में कंफर्टेबल है, जिस भाषा पे उसका अधिकार है, जिस भाषा में उसको कमांड है, जो भाषा उसके परिवार में बोली और समझी जाती है, जो भाषा उसने अपने जीवन के पहले 2-3 साल में एक बुनियाद बनाई है, तो फॉर्मल एजुकेशन में आते ही ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो भाषा की स्ट्रगल के साथ जुड़ जाए और ज्ञान, नॉलेज, कॉग्निटिव एस्पेक्ट पीछे छूट जाए। तो भाषा माध्यम है, एक अंत नहीं है, एक एंड नहीं है, इट्स अ मीन। सो मीन हम कैसा इस्तेमाल करें ताकि हम अपने एंड तक इफेक्टिवली पहुंच सके, तो इसमें राष्ट्रीय शिक्षा नीति बच्चों की भाषा में उनके प्राथमिक शिक्षा की बात करती है। तो जब स्कूल आता है बच्चा तो वो अपने परिवार से अलग होकर अपने दैनिक जीवन के 4-5-6 घंटे स्कूल में हम उम्र बच्चों के बीच बिताना शुरू करता है। जब वो हम उम्र बच्चों के बीच रहता है तो उसे कॉपरेशन, जो उसने घर पे सीखा था, उसको प्रैक्टिस करने का मौका मिलता है, वो सहयोग। उसे पता है ये क्लास के जो 10 बच्चे हैं, जो 12 बच्चे हैं, जो 20 बच्चे हैं, ये मेरे क्लासमेट्स हैं, और इनके साथ वो कई गतिविधियां करता है,
under the supervision of teachers as part and parcel of school curriculum. उसमें leadership develop होती है, उसमें communication skills develop होते हैं, उस बच्चे में सहयोग करने और सहयोग लेने की भावना विकसित होती है, क्योंकि उसे पता है कि ये जो 5-6 घंटे उसे यहाँ बिताने हैं स्कूल में, ये 5-6 घंटे का उसका जीवन उसके परिवार से अलग है, तो यहाँ उसको एक अपनी पहचान बनानी है, जो उसकी आइडेंटिटी है. फॉर्मेशन ऑफ आइडेंटिटी स्टार्ट विद द प्रोसेस ऑफ स्कूलिंग. परिवार में उसकी पहचान परिवार के सदस्य के तौर पर थी, जब वो बाहर आया तो उसकी पहचान एक इंडिविजुअल के तौर पर बनना शुरू होती है, और उसका इंडिविजुअल पर्सनैलिटी किस भाषा में जुड़ता है, किन क्वालिटीज को इम्बाइब करता है, कॉपरेटिव जैसे मैंने कहा, पीसफुल को एग्जिस्टेंस जैसे मैंने शुरू में बताया, कॉपरेशन लेने और देने की जो मैंने बात की, साथ ही साथ वो फॉर्मल नॉलेज मैथमेटिक्स की, लैंग्वेजेस की, एनवायरमेंटल साइंस की स्टार्ट करता है. तो एनवायरमेंट के बारे में उसकी जो पहली समझ है वो स्कूल से बन रही है, तो स्कूल उसको एनवायरमेंट की तरफ सेंसिटाइज करता है, एनवायरमेंट को प्रोटेक्ट करने की, प्रिजर्व करने की बात कहता है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात समझाता है, और यहाँ से उसका प्रोसेस जो है जीवन का एनवायरमेंट को लेकर शुरू होता है. तो ये सोशलाइजेशन के प्रोसेस का पहला फॉर्मल एजेंसी है स्कूल, जहाँ वो मैंने नाम लिया कॉपरेशन, लीडरशिप, पीसफुल कोएग्जिस्टेंस जैसे जो सिद्धांत उसके परिवार में बोले जाते थे, सच बोलना, मिलकर रहना, बड़ों का सम्मान करना, ये जो उसके परिवार में उसको मूल्य दिए गए थे समाजीकरण के प्रोसेस में, अब इनको वो प्रैक्टिस करना स्टार्ट करता है. जेंडर इक्वालिटी, परिवार में जेंडर को लेके क्या समझ है, माँ की भूमिका क्या है, पिता की भूमिका क्या है, उसके जो सिबलिंग्स हैं या कजन्स हैं उनकी भूमिका क्या है, जब वो ये सब परिवार में देखता है और बाहर आता है, तो वो जो परिवार से समझ लेकर आया जेंडर रोल की, वही जेंडर रोल की समझ को वो स्कूल में आगे बढ़ाता है, और कई दफा ये इन सिंक है विद द फैमिली इथोस एंड द प्रैक्टिसेस इन स्कूल. समटाइम दिस गो कॉन्ट्रेरी, परिवार में उसको पैट्रियार्किक माइंडसेट दिखा था, स्कूल में लड़के लड़कियों को बराबरी की बात की जा रही है. स्कूल उसको समझाता है कि जेंडर पैरिटी इज एन इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ सोसाइटी, आपको समाज में दोनों को समान दर्जा देना है, क्योंकि ये संविधान ने भी कहा है. ये मॉड्यूलर सोसाइटी में, प्रोग्रेसिव सोसाइटी में एक महत्वपूर्ण घटक है कि आप लड़का और लड़की में भेद ना करें. तो आप साथ खेल सकते हैं, साथ पढ़ सकते हैं, साथ एकेडमिक एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, आप दोस्त हो सकते हैं. ये सब जो मस्तिष्क में खुलापन है, ये परिवार ने जिस तरह से एक शेप दी उसका डेवलपमेंट है. मैंने कहा वो डेवलपमेंट हो सकता है उसी दिशा में हो जिस तरह दिशा में परिवार में था, और हो सकता है अगर परिवार में कुछ रूढ़िवादियां थी, कुछ पितृसत्तात्मक सोच थी, जो पैट्रियार्किक माइंडसेट था, तो उसके कॉन्ट्रेरी फॉर्मल सिस्टम, फॉर्मल सोसाइटी, फॉर्मल इंस्टीट्यूशन ऑफ स्कूल कैसे समझता है जेंडर को, जेंडर इक्वालिटी को, तो वो वहाँ उसको देखने को मिलता है. तो फिर वो रिलेट करता है कि मेरे परिवार में मेरी माँ और पिता के संबंध जो हैं वो समानता पर आधारित हैं या नहीं है. नहीं है तो वो उसको डिस्कम्फर्ट भी दे सकता है, और उसको वो आगे अपने पास इस तरह रजिस्टर करता है कि उसकी माँ को क्यों सेकेंडरी माना जाता है अगर ऐसा है तो. तो ये जो दो तीन बातें मैंने कहा, तो फॉर्मल स्कूल सिस्टम सोशलाइजेशन का, औपचारिक समाजीकरण का पहला आधारभूत संस्था है, और यहीं पर उसकी जो भाषा है, भाषा विकास हो रहा है औपचारिक रूप से. और भाषा हम सब जानते हैं समाजीकरण की प्रक्रिया का एक महत्वपूर्ण घटक है. जो परिवार में भाषा बोली समझी जाती थी वो अनौपचारिक स्तर पे थी, उस भाषा का जो ज्ञान है, उस भाषा की जो लिंग्विस्टिक्स है, उस भाषा के जो अल्फाबेट्स की सीरीज है, उसको वो फॉर्मली स्कूल में समझना शुरू करता है, क्योंकि मदर टंग में फॉर्मल एजुकेशन, फाउंडेशनल एजुकेशन की बात ना सिर्फ महत्वपूर्ण है, ना सिर्फ साइकोलॉजी लर्निंग थ्योरीज के माध्यम से हमें समझ में आती है, बल्कि उसको राष्ट्रीय शिक्षा नीति भी इम्पॉर्टेंट स्पेस देती है, इम्पॉर्टेंट जगह देती है.
स्कूल के बाद तीसरी जो संस्था है कम्युनिटी इन जनरल, समाज। जब बच्चा समाज में अपनी जगह बनाता है, जो प्राइमरी स्कूलिंग के साथ साथ वो समाज के संदर्भ में, समाज के संपर्क में आता है और उसे समझ आता है कि समाज का दायरा उसके परिवार के दायरे से काफी बड़ा है। यहाँ वो अपनी एक पहचान, जैसे उसने स्कूल में बनाने की कोशिश की थी, अब उसे समाज में बनानी है। एक एडोलेसेंट की तरह 12-13 साल तक आते आते वो इस स्ट्रगल का हिस्सा बन जाता है कि हु एम आई, व्हाट इज माय आइडेंटिटी, और आइडेंटिटी क्राइसिस उसके सामने दिखाई देता है। तो वो अपने आप को एक यंग बॉय के रूप में, एक यंग गर्ल के रूप में पहचानता है, तो अपने अपने जेंडर को ना सिर्फ पहचानता है बल्कि इम्पोर्टेंस देता है, बल्कि उसके साथ जैसे हम लाइफ स्किल्स में समझते हैं कि आई शुड एक्सेप्ट एंड आई शुड बी प्राउड ऑफ द जेंडर विद विच आई एम बॉर्न। इफ आई एम बॉर्न एज अ बॉय, आई शुड बी प्राउड टू बी अ बॉय। इफ आई एम बॉर्न एज अ गर्ल, आई शुड बी प्राउड टू बी अ गर्ल। तो ये जो समझ उसकी बननी थी, अब वो उसको स्थापित करता है। तो उसने पहले अपने जेंडर को स्थापित किया, फिर उस जेंडर से जुड़े हुए विचार, जैसे मैंने कहा पैट्रियार्किक माइंडसेट था या इक्वल और इक्विटी की बात उसने जो स्कूल में पढ़ी समझी, अपने स्कूल में बाकी गर्ल्स के साथ उसने जैसा व्यवहार करना शुरू किया, वो उसके साथ आगे बढ़ता है। समाज में बीसियों ऐसी संस्थाएं हैं जो समाजीकरण की प्रक्रिया को विकसित करती हैं, बढ़ावा देती हैं, जैसे सामाजिक रीतियां, सामाजिक कुरीतियां, समाज के ऐसी प्रैक्टिसेस विच आर गुड और ऐसी प्रैक्टिसेस विच आर नॉट गुड, समाज की ट्रेडिशनल और समाज की मॉडर्न फेस। समाज का उसे दिखाई देता है कि समाज में हर तरह के लोग हैं, कुछ हैं जो कुछ परंपराओं पर आधारित चल रहे हैं और कुछ हैं जो परंपराओं से हटकर मॉडर्निटी की तरफ बढ़ रहे हैं, प्रगतिशील समाज की तरफ बढ़ना चाहता है। तो समाज उसकी पर्सनैलिटी को, उसके सोशलाइजेशन के प्रोसेस को, उसके विचार को, उसके जो कॉन्सेप्ट उसने इम्बाइब किए हैं एज अ इंडिविजुअल, उनको एक दिशा देने लगता है। मैं भारतीय समाज का हिस्सा हूँ, तो भारतीय समाज क्या है? भारतीय समाज विविधताओं की भरा हुआ एक समाज है, इसमें डाइवर्सिटी बहुत लार्ज स्केल पे है। उस डाइवर्सिटी में भाषाएं भी हैं, लैंगिक असमानताएं भी हैं, जाति आधारित असमानताएं भी हैं, जाति आधारित विभिन्नताएं भी हैं, धर्म आधारित विभिन्नताएं भी हैं, इकोनॉमी आय आधारित विभिन्नताएं भी हैं, इकोनॉमिक स्टेटस भी अलग अलग हैं लोगों के, और इसी तरह से उन विभिन्नताओं का एक लंबी चेन जो कल्चर, रिलीजन, रीजन, लैंग्वेज से जुड़ी हैं, वो तमाम उन सबको देखता है। तो जो उसके फैमिली वैल्यूज थे, जहां से उसने स्टार्ट किया था कि मेरा फैमिली पीसफुल कोएग्जिस्टेंस में बिलीव करता है कि नहीं करता है, मेरे परिवार ने मुझे मिलके रहना सिखाया कि नहीं सिखाया, तो जब उन वैल्यूज को वो लार्जर पिक्चर में सोसाइटी के साथ जोड़ना चाहता है, तो उसे इसके लिए कई दफा स्ट्रगल करना पड़ता है और वो उसमें अपने आप को, अपने विचारों को पुख्ता करता है। अब ये जो कम्युनिटी है, ये हमें हेल्प करती है अपने विचारों को एक फाइनल शेप देने की। आई बिलीव इन दिस, आई डू नॉट बिलीव इन दिस। एज एन एडोलेसेंट, एज अ यंग बॉय, यंग गर्ल, वो तय करता है कि वो किन किन विचारों में सहमत है और किन किन विचारों में असहमत है, किन किन विचारों को लेकर वो आगे बढ़ना चाहता है, किन किन विचारों से वो स्ट्रगल करते हुए उनको बदलाव लाना चाहता है। मैं आर्थिक असमानता को नहीं मानता, गरीब और अमीर के फर्क को नहीं मानता, मैं धार्मिक असमानता को नहीं मानता, सब धर्म एक जैसे हैं, या मैं धर्म को मानता हूँ, मैं जाति सिस्टम में बिलीव नहीं करता, या मैं जाति सिस्टम में बिलीव करता हूँ। तो इस तरह से वो अपने आप को, अपने जो इनिशियल आइडियाज थे जो परिवार से और स्कूल से उसको मिले थे, अब उनको एक शेप देने का काम, उसके फाइनल फॉर्म में डेवलप करने का काम कम्युनिटी इंटरेक्शन के साथ होता है। तो कम्युनिटी उसके पूरी पर्सनैलिटी के बहुत सारे डायमेंशंस को, बहुत सारे एस्पेक्ट्स को, सोशलाइजेशन के प्रोसेस को प्रभावित करती है, वो है मीडिया। अब ये मीडिया प्राचीन संदर्भ में, पुराने संदर्भ में, प्राचीन शायद कहना ठीक नहीं है, पुराने संदर्भ में
100 साल पहले के संदर्भ में, 70 साल 50 साल पिछले संदर्भ में हम देखें तो ये मीडिया बड़ा लिमिटेड डेफिनेशन के साथ, लिमिटेड मीनिंग के साथ, जो फिल्में बनने लगी, जो डॉक्यूमेंट्रीज बनने लगी, जो टेलीविजन पर सीरियल आने लगे, इन्होंने मेरे सोशलाइजेशन के प्रोसेस को इन्फ्लुएंस किया। इन्होंने एक नई दुनिया मुझे दिखाई, जो दुनिया और सोशलाइजेशन सीधा सीधा अलग नहीं कर सकते। सोशलाइजेशन में इतना इतना ग्रॉसली एनग्रॉस्ड है, इतना गहरे रूप से जुड़ा हुआ है कि जो मीडिया है वो सामाजिक ताने बाने का प्रतिबिंब है या समाज मीडिया से प्रभावित होता है, ये भी समझना बड़ा कठिन है। अगर आप 1950 के आसपास का सिनेमा देखेंगे तो आप पाएंगे कि उस समय इंडिपेंडेंट इंडिया के बाद नेशनल डेवलपमेंट, नेशनल प्रोग्रेस की जो घटनाएं थी वो ही हिंदी सिनेमा का केंद्र थी। राष्ट्र प्रेम से भरी फिल्में, राष्ट्र के विकास की फिल्में, नया दौर जैसी फिल्में, ये फिल्में समाज के संघर्ष को, समाज कैसे प्री इंडिपेंडेंस के बाद एक फाउंडेशन, एक इंडस्ट्रियल सोसाइटी बनने की तरफ चल पड़ा है, कैसे मोटर का और बैलगाड़ी का झगड़ा हो रहा है, किसानों के क्या मुद्दे हैं, जो साहित्य था बंकिमचंद्र चटर्जी का, प्रेमचंद का, जो कहानियां थी बंगाल के फेमीन की, बंगाल के किसानों की, संघर्ष की, सामंती व्यवस्था की, वो सब कहानियां जनता के तक पहुंचाए जा रहे थे। इस समय ये साहित्य और ये सिनेमा दोनों काम कर रहा था। ये ना सिर्फ समाज में क्या चल रहा है उसको दिखाता था, बल्कि आने वाला समय, समय के साथ जब हम राष्ट्र प्रेम, राष्ट्रभक्ति मुख्य समस्या थी, रोटी कपड़ा और मकान, नई दिशा ली जीवन में, जो रोटी कपड़ा और मकान, बेरोजगारी, करप्शन, ये जो एक प्रोमिनेंट स्टेजेस थी ये इसमें दिखने लगा। तो मीडिया फिर से युवा से जुड़ता है और उसे समाज को समझने में मदद करता है और साथ ही साथ समाज किस तरफ बढ़ रहा है उसका भी एक एग्जाम्पल प्रेजेंट करता है। 1980 के दशक के बाद जो सिनेमा आया उसमें ये माना गया कि लाइफ में जो 80 के दशक में जो सिनेमा था, जो लिटरेचर था, वो यूथ ओरिएंटेड था। सोशल प्रॉब्लम्स से हटकर अब जेंडर की बातें आने लग गई थी। अब वाइट रेवोल्यूशन, जो दुग्ध क्रांति आई थी, हरित क्रांति आई थी, उससे जुड़ी हुई सिनेमा और लिटरेचर हमारे सामने आता है। इसी टाइम पर कुछ ऐसे कलाकार जो यूथ आइकॉन बने, राजेश खन्ना जैसे, मैं हिंदी बॉलीवुड की ही बात कर पाऊंगा, मैं बाकी सिनेमा में इतना दखल नहीं रखता तो उनकी बात नहीं कर पाऊंगा, तो राजेश खन्ना जैसे नमक हराम और नमक हलाल जैसी फिल्मों के माध्यम से, अमिताभ बच्चन, मनोज कुमार, राज कपूर का पीरियड निकल गया था, तो जो एक ऐसा युवा था जो लोअर इकोनॉमिक सेगमेंट से बिलोंग करके अब स्ट्रगल करने वाली स्टेज का युवा सामने आया था, जो स्ट्रगल कर रहा है, जो अपनी पहचान बनाना चाहता है, जो इकोनॉमिक प्रोस्पेरिटी की तरफ जाना चाहता है, जो अपने जीवन को खुशहाल बनाना चाहता है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि मीडिया हमेशा ही समाज का प्रतिबिंब रहा है और समाज को एक दिशा देता रहा है। और मीडिया से जो फैशन प्रमोट होता है, जो लाइफस्टाइल प्रमोट होता है, जो खान पीन का कल्चर प्रमोट होता है, जो घूमने फिरने का, इंटरपर्सनल रिलेशनशिप्स का, लैंग्वेज का जो स्तर बदलता है, वो भी हमारे समाजीकरण का एक हिस्सा बनता है। तो मीडिया भी हमारे जीवन को, हमारे जीवन के इन सभी पक्षों को जिनका नाम मैंने अभी लिया, इन सभी पक्षों को प्रभावित करता है। हम इसको सीधे तौर पे माने या हम इसको अप्रत्यक्ष रूप से, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट कैसे भी माने, बट इट्स श्योरली मेकिंग एन इम्पैक्ट ऑन द प्रोसेस ऑफ सोशलाइजेशन। 90s के दौर में कंप्यूटर आ गया इंडिया में, वर्ल्ड में 1969 में आया, और इंडिया में 80s के सेकेंड हाफ में, मुझे याद है जब मैं एक कॉलेज स्टूडेंट था तो कंप्यूटर्स आने लगे थे। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 एक टेक्नोलॉजी, साइंस एंड टेक्नोलॉजी प्रमोशन करने की एक शिक्षा नीति थी, साइंस और टेक्नोलॉजी को प्रमोट करने की बात करती थी। और इसी टाइम जो मीडिया था उसमें एक नया डायमेंशन, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, इंटरनेट, कंप्यूटर,
2000 आते आते मोबाइल का कॉन्सेप्ट आ गया। तो ये जो मीडिया है इसने हमारे लाइफ को, हमारे सोशलाइजेशन के प्रोसेस को कैसे प्रभावित किया, ये बात मैं लास्ट में आपके साथ करना चाहता हूँ। जैसे जैसे कंप्यूटर सेंट्रिक हम होते गए, जैसे जैसे टेक्नोलॉजी ओरिएंटेड हम होते गए, जैसे जैसे मोबाइल ने हमारी जीवन में एक जगह बनाई, मोबाइल एक हैंडी गजट जिसमें सोशल मीडिया भी जुड़ गया और सोशल मीडिया के बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स आ गए जिन पे ना सिर्फ हम बातचीत करते हैं बल्कि एक ओपिनियन फोरम, डिस्कशन फोरम के तौर पे, एक इंफॉर्मेशन शेयरिंग फोरम के तौर पे हमारे पास ऐसे फोरम आ गए जो इंस्टेंट नॉलेज देते हैं। गूगल जैसा प्लेटफॉर्म आ गया जिसमें ज्ञान का भंडार अथाह है। इतने अथाह ज्ञान भंडार को एक माउस के साथ, एक क्लिक के साथ आप मीडिया का, इसने हमारे जीवन को कैसे विजिट करते हैं। जैसे ही कोई नया कॉन्सेप्ट आता है हम उसमें देखना चाहते हैं, हम टेक्नो सेवी हो गए हैं, हम टेक्नो साइंस के साथ 21st सेंचुरी किए हैं। हम बहुत सारी ऐसी इंडस्ट्रीज जो कन्वेंशनल कल्चर में नहीं दिखाई देती थी, चाहे वो मीडिया से जुड़ी हैं, साउंड टेक्नोलॉजी से जुड़ी हैं, फिल्म प्रोडक्शन की टेक्नोलॉजी से जुड़ी हैं, आर्ट एंड कल्चर के फील्ड से जुड़ी हैं, राइटिंग एंड रीडिंग के कल्चर से जुड़ी हैं, ई बुक्स का कॉन्सेप्ट है, ई लर्निंग प्लेटफॉर्म्स का कॉन्सेप्ट है। तो ये सब जो आया ये हमारे सोशलाइजेशन का हिस्सा बना और इसने हमारी पर्सनैलिटी को एक नई दिशा दी, नया आयाम दिया। अब हम न्यूक्लियर फैमिली सेटअप में आ गए। इस न्यूक्लियर फैमिली सेटअप ने और इस टेक्नोलॉजी ने, इस गजट्स ने, इस सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म ने हमें कहीं ना कहीं जो भारतीय समाज की जड़ें बड़ी मजबूती के साथ एक पारिवारिक सिस्टम से जुड़ी थी, पारिवारिक संस्था जो भारतीय समाज की नींव माना जाता था, अब वो धीरे धीरे टूटा और उसका नतीजा ये निकला कि हम न्यूक्लियर फैमिलीज में आए और अब हम न्यूक्लियर फैमिली से इंडिविजुअलिस्टिक लाइफस्टाइल में एंटर कर चुके हैं। अब हम बहुत एकाकी जीवन, दिस इज माई डोमेन, दिस इज माई लाइफ, दिस इज माई बॉडी, आई डोंट अप्रूव इट, आई डोंट केयर व्हाट सोसाइटी इज सेइंग, आई डोंट बिलीव इन स्टीरियोटाइप एंड ट्रेडिशनल वैल्यूज, ये कहना हम एक फैशन, एक शान मानने लग गए, बिना ये पहचाने हुए कि जो परिवार की संस्था थी, जो उसके साथ एक कल्चर था, जो उसके साथ एक सेलिब्रेशन था, जो उसके साथ एक इमोशनल स्ट्रेंथ थी, वो कहाँ गए। जब हमने न्यूक्लियर फैमिली सेटअप में एंटर किया, जब हम इंडिविजुअलिस्टिक लाइफस्टाइल की तरफ आ गए, तो हम ये भी देखते हैं कि मेंटल हेल्थ के इश्यूज, मेंटल डिजीज, स्ट्रेस, एंग्जाइटी, टेंशन, नर्वसनेस, डिप्रेशन, मेंटल हेल्थ की गोली दवाई, योगा, ये सब भी बढ़ने लगा। तो समाजीकरण एक होलिस्टिक प्रोसेस है, एक संपूर्ण प्रक्रिया है और इस प्रक्रिया के जो मुख्य बिंदु हैं, जो मुख्य एजेंसीज हैं जो इसमें कंट्रीब्यूट करती हैं, उनकी मैंने आपसे चर्चा की, होम, स्कूल, फैमिली, कम्युनिटी एंड मीडिया। ये सब कैसे हमें हमारे मूल्यों के साथ, हमारी भाषा के साथ, हमारे रहन सहन के साथ, हमारे परिवार संबंधित विचारों के साथ, हमारे सहयोग करने संबंधित विचारों के साथ, हमारे संवैधानिक और राष्ट्रीय मूल्यों के साथ कैसे हमें जोड़ते हैं या कैसे हमारा उससे अलग करते हैं, ये हमने बड़ी आसानी से इसमें समझने की और डिस्कस करने की कोशिश की। डायलॉग, ये जो आज डायलॉग सीरीज शुरू हुई है, इसमें ये तब तक अधूरी है जब तक मैं आपसे बात नहीं करूंगा। और मैंने अपने डिस्कशन के बीच में देखा कि बहुत सारे हाथ उठे हुए हैं जो शायद कुछ पूछना चाहते हैं या कुछ जोड़ना चाहते हैं, तो अपनी बात को मैं उन सवालों के माध्यम से आगे बढ़ाऊंगा जो सवाल आना चाहते हैं। मिस्टर रंजन, इफ यू वॉन्ट यू कैन टेक फ्यू क्वेश्चंस and I would develop my and conclude my discussion with the help of those questions. Thank you, sir. Thank you very much. आपने बहुत अच्छे तरीके से explain किया कि how socialization is quite important and how institutions like home, school, community
and media are playing a significant role in the process of specialization. Because as a human being, we are a biological being, and throughout the process, from biological being to social being, throughout the process, the role of this school, community helped us, and this process is called socialization. Basically, the education played a significant role in this process. So we have two, three questions from the chat sections, and I want to repeat here those questions, and it would be great, sir, if you will clarify it. Pehla question Kritika Singh ka hai, and she wanted to ask ki classroom mein always there is a barrier of language. Language always a barrier in the classroom. And classroom mein language jaise ek barrier hai, to ye socialization mein bhi kisi na kisi tarike se effect bhi dalta hai. So how to deal with this problem? लैंग्वेज इशू को कैसे हम डील करें? आप पहली बात ये समझिए कि हम एक बहुभाषी देश के निवासी हैं। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की 8th शेड्यूल में 22 भाषाओं को राष्ट्रीय भाषाओं का दर्जा दिया गया है, और हमारे भारतवर्ष में हर 2-3 किलोमीटर में भाषा का फ्लेवर डायलेक्ट चेंज होता है। जब इतने विशाल राज्य में इतनी सारी भाषाओं के हम अधिकारी हैं, तो वो भाषाओं का जो भेद है, जो अलग अलग फ्लेवर है, वो स्कूल में क्लास में दिखाई देना स्वाभाविक है। मुझे लगता है कि भाषाओं के प्रति सम्मान विकसित करना यहीं से शुरू होता है। जब आपके सामने बैठा हुआ विद्यार्थी किसी दूसरी भाषा में कंफर्टेबल है, हालांकि स्कूल में अभी तक हम मल्टीलिंगुअल क्लासरूम की तरफ नहीं जा सके हैं, मल्टीलिंगुअल क्लासरूम इज स्टिल अ ड्रीम, but their people can interact in their regional languages as well. Formal education का model, formal education system में institutions में आमतौर पर एक या दो होते हैं। जैसे दिल्ली की हम बात करें, तो आमतौर पर दिल्ली में जो भाषाएं हैं, दिल्ली यूनिवर्सिटी के हम के फॉरम पे बैठे हैं, तो दिल्ली यूनिवर्सिटी में जो बातचीत का क्षेत्र है वो हिंदी और अंग्रेजी माध्यम से है। लेकिन विद्यार्थी आपस में जब मिलते हैं, तो अगर वो तेलुगु तमिल भाषी विद्यार्थी हैं, गुजराती भाषी विद्यार्थी हैं, बांग्ला भाषी विद्यार्थी हैं, तो अपनी लैंग्वेज में भी बात करते हैं। उड़ीसा के रहने वाले हैं तो उड़िया में भी बात करते हैं। तो जब ऐसी हम रीजनल लैंग्वेजेस में बातचीत करते हैं, तो हमें ये ध्यान रखना चाहिए, जैसे मैंने पहले कहा, कि लैंग्वेज बैरियर का काम नहीं करता, लैंग्वेज जोड़ने का काम करता है, लैंग्वेज कम्युनिकेशन का काम करता है, लैंग्वेज मेरे विचारों को आप तक पहुंचाने का काम करता है। तो इसका मिसयूज नहीं होना चाहिए, और ना ही किसी भाषा की तरफ हमें इनसिक्योरिटी के भाव से देखना चाहिए या जानना चाहिए। जब संविधान ने 22 भाषाओं को राष्ट्रीय भाषाओं का दर्जा दे दिया, तो उसके बाद कौन सी भाषा ऊंची है या कौन सी भाषा नीची है, ये व्यक्तिगत डिबेट्स में तो आ सकता है, लेकिन फॉर्मल डिबेट्स का हिस्सा कभी नहीं हो सकता। तो हम जितनी भाषाओं को जान सकें, समझ सकें, उतना हमारे लिए एज अ स्टूडेंट, एज अ फ्यूचर प्रोफेशनल अच्छा रहेगा, क्योंकि हम एक बहुभाषी देश के नागरिक हैं। और यहाँ हम जब दूसरे प्रांतों में जाते हैं, तो वहाँ अलग अलग भाषाओं में जब लोग मिलते हैं, बड़ा अच्छा लगता है कि जब आप बंगाल में जाके उन्हीं भाषा में केम छो भालो छो इस तरह की बातचीत कुछ कर पाते हैं, तो आप बड़ी जल्दी कनेक्ट कर जाते हैं लोगों के साथ। पंजाब में जाके आप पंजाबी में बात करते हैं, हरियाणा में जाके आप हरियाणवी में बात करते हैं, तो यू कनेक्ट विद द पीपल वेरी इजीली। सो वी शुड नॉट ट्रीट लैंग्वेजेस और डिफरेंसेस ऑफ लैंग्वेजेस और द पीपल स्पीकिंग डिफरेंट लैंग्वेजेस एज अ प्रॉब्लम, बट वी शुड ट्राई टू कम्युनिकेट विद देम इन देयर ओन लैंग्वेज। यहाँ मैं ये भी आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि हमारी राष्ट्रीय शिक्षा नीति ने भाषाओं के संदर्भ में बहुत खुला, बहुत विस्तृत आयाम प्रस्तुत किया है, और पहली बार किसी राष्ट्रीय शिक्षा नीति ने साइन लैंग्वेज को भी महत्व दिया है, साइन लैंग्वेज को भी बढ़ावा देने की बात की है। और बहुत रिसेंटली एक फोरम पे बात करते हुए मैंने ऐसा कहा है, और मैं ऐसा मानता हूँ कि साइन लैंग्वेज कम से कम बीएड जैसे करिकुलम्स में जोड़ देनी चाहिए, हर टीचर को आनी चाहिए, क्योंकि अगर टीचर्स तक हम साइन लैंग्वेज पहुंचा पाएंगे, तो उन टीचर्स के माध्यम से उनके प्यूपिल टीचर्स को और उनकी क्लास में आने वाले बोलने और सुनने में जो असमर्थ बच्चे बच्चियां हैं, या समाज में जो ऐसे लोग हैं जो बोल और सुन नहीं पाते, उन तक कम्युनिकेशन करने का जो दायरा है वो काफी बड़ा होगा। तो फॉर्मल
साइन लैंग्वेज को एक फॉर्मल प्रमोशन करने की बात इस पॉलिसी में भी आई है और मुझे ऐसा कहना है कि ये यूनिवर्सिटीज में एक ऑप्शनल की तरह या एक शॉर्ट टर्म कोर्स की तरह या बीएड करिकुलम में भावी अध्यापकों के लिए एक अनिवार्य कंपोनेंट के रूप में आना चाहिए, जिससे इंक्लूजन का एक नया डायमेंशन ना सिर्फ एनरिच होगा बल्कि एक नए माइलस्टोन को छुएगा। मुझे लगता है भाषा संबंधी मैंने आपकी बात में कुछ जोड़ आई एम एबल टू एड्रेस योर क्वेश्चन। थैंक यू सर। सर अनदर क्वेश्चन बाय नीरज, दो द क्वेश्चन इज नॉट डायरेक्टली रिलेटेड टू सोशलाइजेशन बट विश यू टू रेस्पॉन्ड टू दैट क्वेश्चन बिकॉज इट इज रिलेटेड टू टीचर ऑल्सो। So the question is like teacher has his or her social identity and school has also its social identity and sometimes both are sometimes they are identity contrasting to each other and it affect, so does it affect the student learning, or if it's affecting student learning, how to overcome this paradox, how to overcome this problem? मैं समझ गया कि जो मैंने अपने बात में कहा भी, डायलॉग में, डिस्कशन में मैंने कहा भी कि जो आइडेंटिटी का सवाल है वो तभी से शुरू होता है जब बच्चा परिवार से बाहर कदम रखता है। तो मेरी पहचान क्या है, मैं कौन हूँ, तो फिर उसका नाम, उसका जेंडर, उसकी कम्युनिटी, उसका कल्चर उसकी एक पहचान का हिस्सा बनते हैं। फिर वो जब क्लासरूम में आता है तो उसका कॉग्निटिव डोमेन कितना स्ट्रॉन्ग है, वो क्लास में कितना एक्टिवली पार्टिसिपेट करता है, को करिकुलर एक्टिविटीज में क्या दखल रखता है, स्पोर्ट्स में और एक्टिविटीज में क्या समझ रखता है, इन सब के साथ उसकी पर्सनैलिटी का एक डेवलपमेंट शुरू होता है, उसकी एक पहचान बनना शुरू होती है। वो अकेडेमिकली ब्राइट है, वो बहुत अच्छा ड्राइंग में है, बहुत अच्छा म्यूजिक में है, बहुत अच्छी लीडरशिप है, बहुत अच्छा कोऑपरेटिव एटीट्यूड है, तो ये सब एडजेक्टिव्स उसकी पर्सनैलिटी के साथ जुड़ने लगते हैं। तो यहीं से वो अपनी एक पहचान बनानी शुरू करता है, अपने व्यक्तित्व को इन सब एडजेक्टिव्स के साथ आगे बढ़ाना शुरू करता है। क्लैश क्या पूछा आपने, दो कंपोनेंट क्या बताया आपने सर? टीचर और स्कूल अपना अपना एक सोशल आइडेंटिटी रखते हैं, जब दोनों का सोशल आइडेंटिटी में कॉन्ट्रास्ट आ जाता है तो वो स्टूडेंट लर्निंग के ऊपर इफेक्ट डालता है। तो ये क्वेश्चन था कि उस टाइम में मतलब स्टूडेंट, क्योंकि दोनों के आइडेंटिटी के वजह से उसका इफेक्ट स्टूडेंट के ऊपर पड़ रहा है, उसका लर्निंग के ऊपर पड़ रहा है, तो वो क्वेश्चन था सर, तो हाउ टू डील विद दिस। सो एक तो हुई स्टूडेंट की आइडेंटिटी जिसकी मैंने अभी बात की, दूसरा है टीचर की आइडेंटिटी, और तीसरा है इंस्टीट्यूशन का इथॉस, इंस्टीट्यूशन की आइडियोलॉजी, इंस्टीट्यूशन का विचारधारा। तो मुझे लगता है कि एक हेल्दी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होना एक हेल्दी साइन है। ऐसा मैं अपने क्लासेस में, अपने स्कॉलर्स में अक्सर कहा करता हूँ कि इफ यू एंड मी थिंक डिफरेंटली तो ये एक हेल्दी साइन है, बिकॉज ओनली इंडिपेंडेंट माइंड्स कैन थिंक डिफरेंटली। अगर हम सब हेजमनाइज होके होमोजीनियस नॉलेज का हिस्सा बनेंगे तो शायद नॉलेज का डेवलपमेंट ही बंद हो जाएगा। तो विचारों का जो डाइवर्सिटी इन आइडियाज, अगेन इज द स्ट्रेंथ ऑफ आइडियाज, इज द ब्यूटी ऑफ आइडियाज। लेकिन वो जो विचारों का भेद है, विचारों का मतभेद रहे, वो मन भेद ना बन जाए। मेगा और मेरे विद्यार्थी का मतभेद विचारों को लेकर हो सकता है, कार्य की शैली को लेकर हो सकता है, बट दैट शुड नॉट बिकम अ पैरामीटर ऑफ डिफरेंशिएशन बिटवीन मी एंड माई स्टूडेंट। ऐसे ही अगर कोई टीचर एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के साथ अलग विचारधारा रखता है, समझता है, तो वो विचारधारा इसी स्तर पे होनी चाहिए कि हम दोनों कहीं ना कहीं स्टूडेंट्स के और टीचर्स के इंटरेस्ट में अलग विचार रखते हैं। पर्सनल इंटरेस्ट में जब हम एक अलग विचार लेके आते हैं तो वहां से पतन शुरू हो जाता है, लेकिन जब इंस्टीट्यूशनल इंटरेस्ट में मेरे विचारों में भेद आता है तो उसमें मुझे नहीं लगता कोई परेशानी की बात है। समय के साथ वो चीजें शेप लेती हैं, इंस्टीट्यूशन लार्जर फोरम है, लार्जर कॉन्टेक्स्ट में उसका वाइड आउटलुक है, इंडिविजुअल हो सकता है कई दफा लिमिटेड आउटलुक के साथ चलना चाहता है, प्रोग्रेसिव ज्यादा हो सकते हैं इंडिविजुअल्स, इंस्टीट्यूशंस का प्रोग्रेसिव होने का पेस थोड़ा स्लो होता है, तो ये कॉन्ट्राडिक्शंस आ सकते हैं। तो जैसे मैंने स्टार्टिंग में कहा था कि ये डिफरेंस ऑफ ओपिनियन इज अ हेल्दी साइन, लेट्स लर्न टू लिव विद डिफरेंसेस, चाहे वो विचारों में हो, चाहे वो कार्यशैली में हो, चाहे वो खान पान के तरीकों में हो, चाहे वो रहन सहन के तरीकों में हो, यही तो एक स्ट्रेंथ है। मैंने डाइवर्सिटी से अपनी बात जोड़ी थी, तो डाइवर्स सोसाइटी में
ये तो हमें सीखना होगा। मैं सुप्रीम हूं इस ईगो से बाहर आना होगा, चाहे वो इंस्टीट्यूशंस हैं चाहे वो इंडिविजुअल्स हैं। तो पीसफुल कोएग्जिस्टेंस जो एक बेसिक सिद्धांत है पारिवारिक मूल्यों का, सामाजिक मूल्यों का, संवैधानिक मूल्यों का, तो उनके संदर्भ में पीसफुल कोएग्जिस्टेंस ही एक रास्ता है। तो अपने डिफरेंसेस हो सकते हैं, लेट्स लर्न टू लिव विद देम, वी शुड नॉट ट्राई टू ओवरपावर ईच अदर, नीदर इंस्टीट्यूशंस नॉर इंडिविजुअल्स। थैंक यू सर। सर देयर आर मेनी क्वेश्चंस बट आई नो यू आर आल्सो ऑक्यूपाइड विद सो मेनी टास्क, सो वन लास्ट क्वेश्चन आई विल टेक। सर द क्वेश्चन इज सर हाउ कैन वी हेल्प इंट्रोवर्ट स्टूडेंट्स एंड स्पेशल स्टूडेंट व्हेन इट कम्स टू सोशलाइजेशन एंड हाउ कैन एजुकेशन बी पार्ट ऑफ इट। हम सब जानते हैं कि एजुकेशन के जो मीनिंग है, डेफिनेशन है, उसमें पहला सेंटेंस आता है एजुकेशन के एम्स ऑब्जेक्टिव्स को जब हम देखते हैं तो उसमें पहले ही आता है ऑप्टिमम मैक्सिमम डेवलपमेंट ऑफ लर्नर। अब ये ऑप्टिमम मैक्सिमम डेवलपमेंट किस कॉन्टेक्स्ट में, तो आगे एजुकेशन डिफाइन करती है फिजिकल इमोशनल कॉग्निटिव पर्सनल लिंग्विस्टिक, सारी मेरी पर्सनैलिटी के जो चार पांच मुख्य आयाम हैं उन सब का विकास करना शिक्षा का काम है। इंट्रोवर्ट स्टूडेंट्स शांत रहने वाले विद्यार्थी हर इंस्टीट्यूशन में 20-25% होते हैं। इन स्टूडेंट्स के पास ऐसा नहीं है कि कहने को कुछ नहीं है, बहुत स्ट्रेंथ है। हो सकता है ये बहुत अच्छा लिखते हैं, हो सकता है ये बहुत अच्छी ड्राइंग या पेंटिंग जानते हैं, हो सकता है ये बहुत अच्छी डिबेट प्रेजेंट कर सकते हैं, कविता लिख सकते हैं। तो ये टीचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हर इंडिविजुअल में, जैसे मैं कहा करता हूँ, ईच वन ऑफ अस इज नॉट ओनली हैविंग क्रिएटिविटी इन आवर सेल्फ बट हैव स्ट्रॉन्ग पोटेंशियल टू बी अ एक्टिव मेंबर ऑफ सोसाइटी। तो जब एक्टिव मेंबर ऑफ सोसाइटी बनने का पोटेंशियल हम सब में है, क्रिएटिविटी हम सब में है, तो टीचर की एक प्रोफेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी का हिस्सा है कि उसे पहचाने और उसे नर्चर करे। तो अगर मैं कहूं कि ईच टीचर्स डोमेन ऑफ देयर पर्सनैलिटी नीड टू बी प्रमोटेड एंड नीड टू बी डेवलप्ड, तो उसमें ये आ जाएगा। तो ऐसे विद्यार्थी कहीं ना कहीं इंडिकेशन देते हैं, कभी वो अपनी नोटबुक में कुछ पेंटिंग बना के अपने विचार व्यक्त करते हैं, कभी मौका मिलने पर वो छोटी मोटी कविता लिखते हैं, कभी मौका मिलने पर वो गीत गाकर या कविता पढ़कर अपनी बात कहते हैं। तो उस टैलेंट को पहचानना और नर्चर करना इज रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ टीचर। चुप रहना कमजोरी नहीं है, चुप रहना आदत होती है, चुप रहना पर्सनैलिटी का हिस्सा होता है। सब लोग बोलेंगे तो शायद संभालना भी मुश्किल होगा। तो ऐसे लोग बहुत अच्छा बैलेंस करते हैं सोसाइटी को, और बहुत अच्छे लिसनर होना, कम बोलना और ज्यादा सुनना is something which we are missing in the modern world. Everybody wants to speak up and nobody is willing to listen. So, agar aise log hain to unko pehchanna, unke talent ko pehchanna, unme jo bhi jis bhi tarah se wo expression ka mode use karna chahte hain use pehchanna aur develop karna is the, aur aise bachchon ko agar co-curricular activities mein hum baar baar jode, kuch na kuch bhumika de, kuch na kuch team work ke sath jode, तो ऐसे बच्चे भी अपनी पर्सनैलिटी का ये एस्पेक्ट खुलने लगता है, जुड़ने लगते हैं। थैंक यू वेरी मच सर, इट वाज रियली अ वैल्यू एडिंग टॉक एंड वी ऑल रियली गेट बेनिफिटेड फ्रॉम योर सेशन। सो नाउ सर आई वुड लाइक टू थैंक यू फॉर गिविंग अस टाइम इन स्पाइट ऑफ योर बिजी शेड्यूल, बिकॉज आई स्पेशली नो यू वेरी वेल दैट हाउ मच ऑक्यूपाइड यू आर, योर कैलेंडर इज फुल ऑफ इवेंट्स एंड ऑल। So thank you very much, sir, for joining with us. Though, sir, you could not able to join us physically, but we did take the benefit of technology, which helped us to connect with you. Thank you, sir. Thank you, Mr. Ganjan, Dr. Pandey. Thank you all. Thank you, School of Open Learning, for giving me this opportunity to share my views on socialization with the larger community. Associated with School of Open Learning. So I am really happy to interact and to respond to few questions from young students of BA education. Thank you. I would also like to thank all the participants who became part of today's dialogue series. Last but not the least, I would also like to thank the technical team for their
unbounded support to making this event successful. Thank you very much, sir.